नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल क्यूरिनी आयुर्वेदा पे। आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी हिचकी कैसे रोक सकते हैं, वो भी कुछ ही मिनटों में। क्योंकि दोस्तों हमें कई बार देखने को मिलता है कि सामने वाले व्यक्ति की अचानक से हिचकियाँ शुरू हो जाती है या फिर हमारे हिचकियाँ शुरू हो जाती है और वो रुकने का नाम नहीं ले रही। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि कोई आपको याद कर रहा होता है तो आपकी हिचकियाँ आती है। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि आप खा लेते हैं ज़्यादा लेकिन पानी का सेवन नहीं करते हैं तो हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं। हिचकियाँ रुकने का नाम नहीं ले रही, जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा इरिटेट हो गए हैं। आप हिचकी रोकने के लिए कई सारे उपाय अपनाते हैं, एक्यूप्रेशर करते हैं, लेकिन हिचकी नहीं रुक रही है। तो आज की ये हमारी हेल्थी और इंटरेस्टिंग टिप्स आप सभी के लिए कि आप कैसे कुछ ही मिनटों में हिचकी को रोक सकते हैं। उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स लाते रहते हैं। आप सभी को बता दें कि लगातार हिचकियाँ होने पर 1 चम्मच सूखी चीनी खाएं। इससे हिचकियाँ तुरंत तो नहीं बंद होती, लेकिन दोस्तों हाँ, बेहद ही जल्दी बंद हो जाती है। ऐसे में आप बाकी सारे उपाय छोड़े, डॉक्टर के पास ना जाएं, सिर्फ 1 चम्मच सूखी चीनी खा लें। इससे आपकी हिचकियाँ कुछ ही मिनटों में रुक जाएगी, ऐसा कहा जाता है रिपोर्ट्स के अनुसार। ऐसी और हेल्थ टिप्स के लिए हमारे चैनल पर बने रहें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल क्यूरिनी आयुर्वेदा। धन्यवाद दोस्तों। Subscribe and press the bell icon for latest updates.